इस वीडियो में हम देखेंगे कि एओपीसी कनेक्टर बनाने का सही तरीका क्या है। सबसे पहले देखते हैं कि कनेक्टर के पैकेट में क्या क्या होता है। पहला ये है सील नट, दूसरा है ये सील कोन, और ये रबर इंसर्ट या ग्रोमेट है जो 4 साइज के होते हैं। इनमें से कोई एक हमारे ऑप्टिकल केबल के साइज में फिट बैठता है। और ये चौथा आइटम है आईपी सील हाउसिंग। अब कनेक्टर बनाने से पहले ग्रोमेट का साइज़ क्या होना चाहिए ये समझ लेना ज़रूरी है। इसमें 4 तरह के हैं, D4, D5, D6, D7। तो कौन सा वाला हमारे ऑप्टिकल केबल में फिट बैठेगा इसको जांच लेना ज़रूरी है। सबसे पहले ये देखिए, ये पहला D4 लगाते हैं। लगा के इसका होल काफ़ी छोटा है, ये इसके अंदर नहीं जाएगा। उसके बाद D5 लिया, D5 को ऐसे फैला करके इसमें इंसर्ट कर दिया और इसको देखिए ये टाइट बैठ गया। ये साइज़ ठीक लगता है। उदाहरण के लिए हम एक तीसरा भी ट्राई कर लेते हैं, D6 का। इसको भी जब हम इस तरह से लगा के देखते हैं, ये देखिए स्लाइड कर रहे हैं तो ये ऊपर नीचे हो रहा है, इसका मतलब ये टाइट नहीं है। इसका मतलब है कि D5 जो हमने चेक किया वो इसके अंदर फिट बैठता है। तो ये हम डिसाइड कर लेते हैं कि D5 इस ऑप्टिकल केबल के लिए करेक्ट साइज है। अब ये जो सील कोन है, इसमें देखेंगे कि एक तरफ मोटा है और एक तरफ पतला है। तो मोटा वाला पोर्शन ऊपर की तरफ होगा और पतला पोर्शन कनेक्टर में नीचे की तरफ होगा। जो ग्रोमेट है इसमें भी एक तरफ मोटा है और एक तरफ पतला है, तो मोटा वाला पोर्शन नीचे की तरफ होगा और पतला पोर्शन ऊपर की तरफ होगा। आइए अब असेंबली करते हैं। सबसे पहले सील नट को लगा दिया, फिर सील कोन को इस तरह से जिसमें उसका मोटा पोर्शन ऊपर की तरफ हो। उसके बाद ग्रोमेट को जिसमें मोटा पोर्शन नीचे की तरफ रहेगा कनेक्टर में, और उसको टाइट कर दिया वैसे। और सील नट को ऊपर की तरफ खिसकाकर और आईपी सील हाउसिंग के अंदर केबल को इंसर्ट किया और उसको इस तरह से हैंड टाइट कर देंगे। जब हैंड टाइट हो जाएगा तब हम ये देखते हैं कि जो इसका लॉकिंग सिस्टम है ये लॉक हो जाता है, ये फिर काम नहीं करता है। इसको मॉड्यूल में इस तरह से लगाएंगे। ऑप्टिकल केबल को एसएफपी में लगाकर आईपी सील हाउसिंग के कैप को अच्छी तरह टाइट करेंगे और सील नट को ऊपर करके हैंड टाइट कर देंगे।